तो वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल emiexpress। तो आपण मैंने निहाती भाव में देखी जड़े पाई जड़े एनएमडी फ्लोरेंस नाइटांगल अवार्ड पाई आम राष्ट्रपति पाखु। तो सी हेले आमर तारिमूल ग्रामर सी हरचंदनपुर ब्लॉक रे दीर्घ 25 वर्ष धरी काम करी आछंती। कोनोसी माँ कि छुआंकर कोनोसी भाव में कोनोसी कहार क्षति न घटेकी तो भल भाव में काम करछंती। तो से राष्ट्रपति पाखु अवार्ड पाई आछंती। आसिकी आज आम गाँव में पहुँचती। आपण मैंने भी जानी आज राष्ट्रपति आम ओडिशा को ऑलरेडी पुरी रे पहुँची सारे। बर्तमान बड़दाण्ड रे से अच्छी महाप्रभु दर्शन पाई। तो गाँव सी होती गर्व आ गौरवर कथा। तो आपण मैंने भी निहाती भाव में देखा उचित। तो समस्त देखी निहाती भाव लाइव शो रे देखी जो अवार्ड भी होते देखी आमर स्वागत जना हो आम गाँव में। स्वागत को चलतु देखा केमती कौन स्वागत करा। तो ये देखु आमर सब स्कूल शिक्षक शिक्षयित्री मैंने स्कूल छुआ मैंने गाँव ग्राम आम सब गाँव लोक मैंने युवपीढ़ी आम सब नेता मंत्री मैंने गाँव युव नेता मैंने समाजसेवी मैंने समस्ते सब फूलमाला धरिकी प्रिपेयर होगी रेडी होगी छिड़ा होती। तो आप देखिपे बर्तमान देखते आसिक पहुँची गले से समस्त स्वागत करने पाखु छुट्टी जाती। आम गाँव गर्व आ गौरव श्रीमती दमयंती राउत समस्त संबर्धना रखा पाखु छुट्टी आसी देखिपे से आम दिल्ली महामहिम राष्ट्रपति पाखर फ्लोरेंस नाइटांगल 2021 अवार्ड पाई आसछंती। तो आम गाँव तो बहुत गर्व आ गौरवर कथा। ये आम सब छुआ मैंने स्कूल छुआ मैंने मन खुशी पूरा आत्मविभोर होकर स्वागत जनाऊँगी। आप देखिपे निहाती जहाँ आम गाँव गर्व आ गौरव वंदापना कर स्वागत कर। गाँव झी गाँव बोहू निज माटी को फेरला गाँव में महादेव दर्शन कर महादेव को ये मुंडिया मारी एवं सी गाँ भितर को प्रवेश कर गाँ सारा समस्ते शुभेच्छा जनवाई उत्कंठार सहित अपेक्षा करके बस समस्ते चाह बस से गाँ सारा शोभा यात्रा हम समस्त शुभेच्छा जनइबे। चलते देखा केमती गाँ सारा समस्त शुभेच्छा जनाऊँगी। तो आप देखिपे आम यहाँ हाईस्कूल छात्र छात्री मैंने शिक्षक शिक्षयित्री मैंने उत्कंठार सहित अपेक्षा करते स्वागत जनवाई शुभेच्छा जनवाई। सार मैंने समस्ते फुलतोड़ा छात्र छात्री मैंने समस्ते फूलमाला धरी उत्कंठार सहित आगे आसती पूजा कर शुभेच्छा जनाऊँ। देखते छुआ मैंने उत्कंठार सहित अपेक्षा करके बस।
आदिवासी अंचलवासी तरफ जो संबर्धना दिगला तार जवाब रे नमंती आमर 2 पद उत्तर रखिए। फ्रेंड्स आपण मैंने तो देखिले किपरि भाव में शुभेच्छा और संबर्धना समस्ते जनइले और सम्मान सहित नहीं घर पाखे छाड़ी आसिले समस्ते। तो से आम देश आम राज्यपाई एवं आम ग्रामपाई गर्व और गौरव से जड़े एनएम हिसाब से आमपाई गर्व और गौरव। स्वास्थ्य क्षेत्र में उल्लेखनीय सेवा अतुलनीय सेवा एवं से जो निस्वार्थपर भाव में सेवा जोगे दी दीर्घ 25 वर्ष धरी कथारे भी कही हेनी जिते वर्णना कले भी कम। तो आजिकल समाज रे बा दुनिया रे भी जिते देखिले ये जड़े जन को पाइबा कम आया बहुत कम लोक अच्छा जो मैंने निस्वार्थपर भाव में सेवा जोगे देवे समस्त को। तो सरकार बर्तमान कहते स्वास्थ्य क्षेत्र एएनएम मानकर किसी आवश्यकता ना जदि एएनएम मानकर किसी आवश्यकता ना तो से दीर्घ 25 वर्ष धरी जो निस्वार्थपर भाव में सेवा जोगे दी आसते कौ भाव में से जड़े एएनएम भाव में दीर्घ 25 वर्ष धरी से सेवा जोगे दी आसुले। तो छाड़ू सरकार जहाँ भावुंट इच्छा से जहाँ भी निष्पत्ति ने आम मान प्रति जहाँ भी आम प्रति न्याय करिए बोली आम मान आशा और विश्वास अच्छी निश्चित भाव में दिने ना दिने से आम मान मूल्य बुझीपारे। तो छाड़ू से जाओ सी आमपाई से जड़े आदर्श। तो तांको आमे आखि आगे रखिकी आमर आदर्श भाव आम देखिए आम आग को जावा उचित। तो समस्त से गोटे उदाहरण सृष्टि करछंती। तो आपण मानक आम वीडियो केमती लगिला निहाती कमेंट कर जनइबे लाइक करेंगे शेयर करेंगे सब्सक्राइब करेंगे पाखे बेल आइकन क्लिक करेंगे। तो आज रही समस्त बाय बाय।